अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू दी ब्रांड न्यू वीडियो। यार आज की वीडियो में एक और पीसी बिल्ड बनाने वाले हैं जिसकी वर्थ ₹20,000 है। अभी जो 20,000 रुपये का CPU हम बनाने वाले हैं, इसमें आप गेमिंग जो है वो बेसिक लेवल की गेमिंग कर लेंगे अच्छी वाली। और जहाँ तक लेटेस्ट गेम्स की बात है, अगर मैं रेड डेड रिडेम्पशन 2 की बात करूँ यानी कि RDR2, तो वो भी आप इजीली इस पीसी पर लोवेस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पर 50 to 20 FPS लेके खेल लेंगे। पहले बता दूं कि गेम खेलने वाली होगी, यानी कि अगर आप बहुत ही ज़्यादा सस्ते में रेड डेड रिडेम्पशन 2 खेलना चाहते हैं तो ये पीसी आप बनवा सकते हैं अपने लिए। इससे अगर आप चीप जाएंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा आपके लिए खेलना। बट जो पीसी हम आज बनाने वाले हैं इसके ऊपर आप तमाम गेम्स जो है मीडियम सेटिंग्स पर, पुरानी गेम्स हो तो हाई सेटिंग्स पर, बट अगर लेटेस्ट बिल्कुल 2020 वाली या 2019 वाली बात करूं तो वो भी सारी आप लोएस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पर खेल सकते हैं। सो गाइस आज का पीसी बिल्ड स्टार्ट करते हैं। एज यूजुअल माय नेम इज हसन, यू गाइस आर वाचिंग अनबॉक्सिंग रूम, सो लेट्स स्टार्ट। तो गाइस स्टार्ट हम अपने प्रोसेसर से करेंगे जो हमने चूज़ किया Core i सीरीज़ का Core i5 2400। अब ये प्रोसेसर मैंने 15,000 रुपये वाले बिल्ड में भी यूज़ किया था और 20,000 में भी यूज़ कर रहा हूँ, और अगर आप चाहें तो ये 25,000 रुपीज़ वाले बिल्ड में भी यूज़ हो सकता है। बट इस वक्त हमारा 20,000 का बजट है, तो 20,000 रुपीज़ में आपने i5 2400 ले लेना है, जो कि आपको नॉर्मली प्राइस देता हूँ तो 3,000 से स्टार्ट होती है। 3,000 मिनिमम प्राइस है और मैक्सिमम जो है 5,000 5,500 तक चली जाती है। बट अगर आपको ये 3500 में भी ये प्रोसेसर मिल जाता है तो वेल एंड गुड हो जाएगा। और अगर स्पेक्स की बात कर ली जाए इस प्रोसेसर की, तो इसमें आपको 4 कोर्स मिल जाते हैं, 4 थ्रेड्स मिल जाते हैं, 3.10 गीगाहर्ट्ज़ की बेस फ्रीक्वेंसी मिल जाती है, 3.40 गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो फ्रीक्वेंसी मिल जाती है। कैश की बात कीजिए तो 6 MB का कैश है, 95 वाट्स की TDP है इसमें, और 32 GB जो रैम है वो ये मैक्सिमम सपोर्ट करता है। DDR3 वाली रैम होनी चाहिए और इसके अंदर इंटेल के HD ग्राफिक्स 2000 सीरीज़ के हैं। सॉकेट की बात कर लीजिए इस प्रोसेसर की तो ये LGA 1155 सॉकेट पर जो है ये बेस्ड है। इसके लिए जो मदरबोर्ड चाहिए होगा वो हमें LGA 1155 वाला मदरबोर्ड लगाना पड़ेगा। मूविंग फॉरवर्ड अगली हमारी चीज़ है रैम के बारे में बता दूं तो रैम इस वक्त हम 8 GB की सिंगल स्टिक यूज़ करेंगे, क्योंकि हमारा बजट बहुत टाइट है तो हमने सिंगल स्टिक लेनी था कि बाद में अगर हम कहीं अपग्रेड करें तो इजीली हम 16 तक जा सकें। तो 8 GB की रैम आपने 4,000 रुपये की ले लेनी है, इजीली आपको 4,000 की मिल जाएगी। DDR3 वाली लेनी है और स्पीड जो है वो 800 मेगाहर्ट्ज़ से अबव हो, जाहिर सी बात है 800 मेगाहर्ट्ज़ से ही अबव होगी। 800 मेगाहर्ट्ज़ वाली ही नॉर्मली मिलती है पाकिस्तानी मार्केट्स में, बट अगर आपको उससे भी अच्छी मिल रही है तो वेल एंड गुड हो जाएगा। बट 8 GB की रैम 4,000 रुपीज़ में काफ़ी इजीली आपको मिल जाएगी। अब स्टोरेज की बात कीजिए तो आई नो के स्टोरेज से हमें कोई भी परफॉर्मेंस नहीं मिलती, बट काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं जो कि स्टोरेज पे ख़ास तौर पे वो लोग जो कि कंटेंट क्रिएटर होता है वो अपनी स्टोरेज पे ज़्यादा फोकस इसलिए रहता है क्योंकि उसने काफ़ी ज़्यादा फाइल जो होती है सेव करनी होती है। बट ये पीसी मैं फ्यूचर प्रूफ बना रहा हूँ कि ऐसी चीज़ें मैं कम लगाऊँ जो कि बाद में बंदा इजीली अपग्रेड कर सके। एक रैम एक हार्ड डिस्क, तो हार्ड डिस्क के केस में हमने फ़िलहाल 250 GB की हार्ड यूज़ की है जो कि 1,000 रुपीज़ की आपको मिल जाती है। अगर आप जहाँ से मिलेंगे 1,000 रुपये से सस्ती मिलेगी आपको, 1,000 रुपये से ऊपर नहीं जाने वाली ये हार्ड डिस्क। और अगर आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहें तो फ्यूचर में भी काफ़ी इजीली आप इसको अपग्रेड करा सकते हैं। 1 TB लगा लें, 2 TB लगा लें, जितनी हार्ड डिस्क आप बाद में लगाना चाहें आप इजीली लगा लेंगे। इन सब कंपोनेंट्स को रखने के लिए हमें केसिंग चाहिए और केसिंग के अंदर एक मदरबोर्ड लगा होना चाहिए जिसके ऊपर हम अपने प्रोसेसर वगैरह को लगाएं। तो सबसे पहले केसिंग की बात करिए तो केसिंग आपने 500-600 वाली ले लेनी है, जो कि हमारे पास टावर केसिंग होनी चाहिए और कोई ख़ास रिक्वायरमेंट हमारे पास नहीं है, जस्ट टावर केसिंग होनी चाहिए। वो जिस हालत में भी हो, जैसी भी हो, हमारा काम चल जाएगा। मोबो की बात करिए तो मोबो हमारे पास एक तो है H61, अगर हम वो मार्केट से लेते हैं तो लगभग हमें 2,500, 2,000, 3,000 रुपये के अंदर मिलता है। बट अगर आप प्री बिल्ड पीसी या केसिंग के बात करते हैं जो कि हमें मदरबोर्ड, केसिंग एंड पावर सप्लाई तीनों चीज़ें एक साथ मिल जाती है, तो वो आपको लगभग 3,000 रुपये में मिलता है। बट इस वक्त हम पावर सप्लाई को नहीं लेंगे, इसलिए हमने केसिंग और मदरबोर्ड इन दोनों का कॉम्बो अगर आपको मिल जाता है वेल एंड गुड, तो आपने 2,000 रुपये के दोनों ले लेना है। ध्यान में रखना है कि जो भी सॉकेट है वो इसका LG 1155 वाला ही हो, ऐसा ना हो कि आप गलत जो है सॉकेट वाला मोबो उठा के लें। तो LG 1155 वाला मदरबोर्ड और सिंपल डिसेंसी केसिंग आपने 2,000 रुपये के अंदर ले लेनी है। अब उसके बाद पावर सप्लाई की बात की जाए, पावर सप्लाई से इन सारी चीज़ों को पावर देने वाले हैं। तो पावर जो है हमने हमें
400 वॉट्स भी मिल जाए कहीं से पावर सप्लाई तो वेल एंड गुड हो जाएगा। तो हमने इधर जो है 400 वॉट्स की पावर सप्लाई लेनी है, और जिधर आप इसे लंबा ज़्यादा कर सकें, यानी कि 450 तक जाए या 500 तक जा सकते हुए, तो बहुत ही अच्छी बात है आप जाएं, क्योंकि हमारा जो ग्राफिक्स कार्ड है वो भी थोड़ी बहुत जो है पावर हमसे मांगेगा, उसमें 6 पिन वाला कनेक्टर लगेगा। सो अगर आपको 450 वॉट्स की पावर सप्लाई मिल जाती है, क्योंकि हमारा बजट 1500 रुपये है पावर सप्लाई के लिए, सो 1500 रुपये के अंदर आपको अच्छी भली पावर सप्लाई मिल जाएगी। तो आपने 500, 450 या फिर 400 से नीचे नहीं जाना, 400 वाली वॉट्स की पावर सप्लाई आपने ले लेनी है 1500 रुपये की। लास्ट पे हमारे पास जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड रहेगा, ग्राफिक्स कार्ड के इसमें हमारे पास एनवीडिया की तरफ से आने वाला GTX 660 Ti, और साथ साथ में AMD की तरफ से भी एक ग्राफिक कार्ड है। बट पहले एनवीडिया को डिस्कस कर लें। तो GTX 660 Ti जो है हमारे पास पाकिस्तान में 8000 रुपीज़ का करंटली मिल रहा है, और इसकी अगर स्पेक्स की बात कर लूँ तो इसमें 2 GB की VRAM है, इसमें GDDR5 इसका मेमोरी इंटरफेस है। मेमोरी विड्थ की बात करिए तो वो 192 बिट्स का है, जबकि मेमोरी बैंडविड्थ की बात की जाए GB पर सेकंड जो होते हैं वो 144 GB पर सेकंड है। साथ ही साथ मैं बता दूं कि इसमें आप जो है मल्टी मॉनिटर भी लगा सकते हैं, यानी कि जितने मॉनिटर लगाना चाहे आप लगा सकते हैं। 4 मैक्सिमम डिस्प्ले आपको नॉर्मली डायरेक्ट मिलेंगे। अगर आप स्प्लिटर लगा लेते हैं VGA DVI वगैरह वाले तो फिर आपको हो सकता है 4 से भी ज़्यादा मिल जाए, बट नॉर्मली जो है मल्टी मॉनिटर आपको 4 सपोर्ट देखने को मिलता है। 4K रेजोल्यूशन भी प्रोवाइड कर लेता है, तो दैट्स अप टू यू। अगर आपके पास 4K कोई है LCD वगैरह तो कोई मसला नहीं आने वाला। अभी पावर की बात करिए तो 97 डिग्री जो है इसका मैक्सिमम GPU टेम्परेचर जाता है। 150 वॉट्स की जो है ग्राफिक कार्ड खुद TDP यानी कि पावर कंज्यूम करेगा, जबकि इसके लिए रेकमेंडेड जो पावर सप्लाई है वो 450 वॉट्स की पावर सप्लाई। जैसे कि मैंने बताया कि 6 पिन का इसके लिए कनेक्टर चाहिए होगा। तो पावर सप्लाई लेते हुए ये बात खास ख्याल में रखनी है कि आपका जो पावर सप्लाई का पिन है वो उसमें 6 पिन ज़रूरी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आप 400 वॉट्स की पावर सप्लाई लें और उसके अंदर पिन ही ना हो। सो आपने GTX 660 Ti ले लेना है 8000 रुपीज़ का। इधर जो हमारा बजट है वो कंप्लीट हो जाता है 20,000 रुपीज़। बट अगर कोई AMD का फैन भाई है और वो AMD का ग्राफिक कार्ड लेना चाहता है GTX 660 Ti की जगह, तो AMD के केस में हमारे पास RX 562 GB वाला आ जाता है, R7 सीरीज़ के आ जाते हैं, 360, 370 इस तरह के ग्राफिक कार्ड आ जाते हैं जो कि 10,000 के आसपास मिलते हैं। फिर आपको मे भी थोड़ी बार्गेनिंग करानी पड़े, बट ये जो PC है ये आपको 20,000 रुपये के अंदर सेम स्पेक्स आपको मिल जाएंगे विदाउट एनी बार्गेनिंग एंड विदाउट एनी इशू फ्रॉम एनी वेयर इन पाकिस्तान। सो इस बात की टेंशन नहीं कि यार इस्लामाबाद की प्राइस है, कराची की प्राइस है, ये ऑल ओवर दी पाकिस्तान की प्राइसिंग है। आप जहाँ से भी लेते हैं आपको इंशाल्लाह इसी प्राइस पॉइंट में मिलेगी। और बस बेंचमार्क्स देखने के लिए आपने क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी इंशाल्लाह, सही वाली लिंक होगी, आपने वहाँ से बेंचमार्क्स वगैरह देख लेने हैं बाय करने से पहले। तो मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूंगा एक और नए PC बिल्ड के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।